नमस्कार दोस्तों, और आज हम दिखा रहे हैं हनीवेल कंपनी का FCU कंट्रोलर यानी फैन कॉइल थर्मोस्टेट, जो कि मिलने वाला है आपको सिर्फ रंजीत ट्रेडिंग कंपनी पे। और ये है सारे इसके स्पेसिफिकेशंस। ये हाई स्पीड, ये मीडियम, 350 रुपए सेम पंखा चाहिए था। ये लो। देख लो, एल्यूमिनियम वाला ये इसकी आउटपुट है कंप्रेसर की। 550 दो। ये कूलिंग में है अभी, ये बिल नहीं आएगा हीटिंग में आ जाएगा। फुल में कूलिंग। ये हीटिंग आ गया। नीचे वाला गणेश जी के ऊपर। अच्छा, हीटिंग के लिए मतलब ये वाला इन है, वो वाला आउट है। बंद कर दिया, ये कूलिंग में आ गया। कूलिंग में आ गया ना। ये यहाँ से ठीक।